For this session, our resource person is Dr. Biswamohan Jena sir, who is assistant professor of NSCB College Sambalpur, and he will be delivering the lecture regarding this material control today. And I would like to also request all the learners to, if they have any questions or queries, please put it in the chat box, and all your questions will be answered at the end of the session. And during the session, it is a humble request to mute all your mics to avoid unusual disturbance during the session. And another thing, please don't present anything. Okay, so I would like to request Dr. Biswamohan Jena sir to start the session. Thank you. Thank you, Gradhu. Sir. Somebody is presenting, dekho ji, the whole thing, Gradhu. Saroj Sahu, yes. Please stop presenting. Saroj Sahu, please stop presenting. Anant Babu, ticket tango presentation ko stop kar diyantu. Sir, sir. ओके विश्वमोहन सर आपण टिके आपण प्रेजेंट करंतु हां आज्ञा आज्ञा स्क्रीन देखा लगता तो यस सर यस सर ठीक है तो स्टार्ट कुछ आगे श्योर गुड मॉर्निंग टू मटेरियल विल बी स्टडीिंग ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ मटेरियल कॉस्ट अकाउंटिंग मटेरियल इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ इन्वेंटरी we know inventory it includes stock of raw material work in progress and finished goods normally we what we tell is stock that is in accounting language the stock is known as inventory basically we use a material and raw material for the same purpose material means basically tells us about the raw material and it is the main part we know of the total cost of production of any articles any product or any services we provide and material is very essential without material we cannot produce think of producing product so and whatever the cost consumption the material consumes it affects the profit of the company directly because it takes takes the bulk of the total cost so here the definition of material control it is a systematic control over purchasing how to purchase and where to purchase whom to purchase what are the conditions of purchasing whether any discount, trade discount or cash discount is available or not. And another step is storing, how to store the material, which material are needed to be stored and which are not needed to be stored. Example, you take the example of ice cream, it needed to be stored. You take the example of fish, you take the example of vegetable, etc. You take the example of cement. So which material needs to be stored and which material needs not to be stored. If there is necessity of storage, so you have to take go down to keep storage arrangement, proper facility of keeping the material in good condition. And using a material to a minimum possible cost of material so that wherever we need the material, we can get from the storage. These are the different components or types or classification of material you can tell. And then basically there are two material types, one is direct material and another is indirect material. Direct material, you know, directly identified in the cost of product. You are wearing a shoe and the leather is a direct material. Indirect material, the thread involved in the shoe, the button there in the any shirt, the thread involved in any shoe, the gum used in any shoe, that is known as the indirect material because they are indirectly helpful in the cost of product of a product. Other classification of material is that there are other five types of parts or classification of material which are forming a part of material cost. Example is raw material, which you know. Example, the raw, pure raw material, jute, cotton, steel, timber, they're also important. And component, these are finished goods made out of raw material. Example is you,
cycle industry, the tire and tubes are the very important component. And in case of computer, you know, the monitor is a very important component, because without monitor, you cannot see anything. And another classification is tools. You know, the different types of hammers, different types of tools you use in doing anything. Like example, hammers, screwdrivers, drills. See, for electrician man, you without the testers and without the screwdriver, without a tester, he cannot do anything. He cannot identify whether the electricity current is coming or not coming. So for him, the tester is very important. That's an important tool for manufacturing or for making the wire properly engaged in the manufacturing or in a construction company. Spare parts, they are used for the maintenance of plants, machinery and buildings. Spare parts are very important. You know, if in a vehicle or any other thing, if the spares are not available, very difficult to run the vehicle industry, plant, machinery or building industry. The small knot is also, they're not there available. They're very difficult that the machine cannot be joined. The machine cannot hold proper functioning of production. Consumable store, there are items used for smooth running of machine. Example, oil, cotton, waste. तो छोटा छोटा चीज रहता है आपका ऑयल रहता है कॉटन वेस्ट रहता है छोटा छोटा वेस्ट उसको ग्रीसिंग ऑयलिंग अगर नहीं करेंगे तो अच्छे से मशीन नहीं चलेगा. देन कम टू परचेस प्रोसीजर. परचेस खरीदने का टाइम में अब क्या क्या प्रोसीजर आइटम आपको करना पड़ेगा. परचेस डिपार्टमेंट वो करता है और उसको दो टाइप का है. एक तो सेंट्रलाइज है, एक तो डिसेंट्रलाइज है. सेंट्रलाइज डिपार्टमेंट मीन्स एक जगह में ही परचेस होगा. सपोज हेड ऑफिस में परचेस होगा एंड इट विल सेंड टू एवरी ब्रांचेस. डिसेंट्रलाइज परचेस मीन्स हर ब्रांचेस में परचेस होगा. हेड ऑफिस का कुछ रोल नहीं है. हर ब्रांचेस परचेस करेगा, हर ब्रांचेस डील करेगा. द परचेस ऑफिसर इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन एंड ही टेक्स द रोल ऑफ मेंटेनिंग द क्वालिटी एंड वट एवर. जो भी जितना पैसा हम इन्वेस्ट किए उससे ज्यादा कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस हमको होना चाहिए. हमको बेनिफिट ज्यादा होना चाहिए जो कॉस्ट हम खर्चा कर रहे हैं. सेंट्रलाइज परचेस का एडवांटेज क्या है, देखिए. Wherever you focus on centralized purchase means the headquarter will head office will purchase. So there are specialized person, because the head office important person are recruited. The specialized knowledge of person are there, skill is there, they can utilize and how to control the purchasing, where we can purchase, where less amount of purchase is involving, where more discount should be given, trade discount is given, cash discount is given, and where we can purchase on credit, who has a more credit with credibility, which seller we can purchase. And it helps in uniform purchasing policy. What is the purchasing policy? What are the practices they follow? Cash or credit? And what is the procedure? Whether they deliver the goods or we have to purchase from them. Helps in duplication effort. If head office is doing it, then branch office is not necessary. If head office is doing it, then the other person will not do it. Help in compilation and consultation of record. So one headquarter has a record, so it will be easy. अकाउंट्स मेंटेन करने के लिए इकोनॉमिक्स एंड ट्रांसफर की ऑप्टेंसी. एक जगह से आपको खरीदना होगा चीज. अगर ब्रांचेस होगा तो सपोज ओडिशा में 30 ब्रांचेस है, 30 ब्रांचेस में 30 बार जाएगा ट्रक खरीदने के लिए चीज. तो एक अगर हेड ऑफिस एक जगह है तो उधर वो एक जगह से लेगा, फिर वो डिस्ट्रीब्यूट कर देगा. तो दैट विल बी इकोनॉमिक्स एंड ट्रांसपोर्टेशन. खर्चा ट्रांसपोर्टेशन का थोड़ा कम जाएगा. प्रोडक्शन सर्विस डिपार्टमेंट बिकॉज हेड ऑफिस का पास सबका डिपार्टमेंट का लेसनिंग अच्छा है. प्रोडक्शन सर्विस डिपार्टमेंट तो वो लेसनिंग करेगा. दैट इज वेरी इजी. तो डिसेंट्रलाइज और सेंट्रलाइज परचेसिंग होगा हेड ऑफिस से क्या क्या है. तो दे में कॉस्ट डिले हो सकता है रिक्वायरमेंट एंड प्लेसिंग ऑर्डर, बिकॉज एवरी ब्रांचेस विल गिव द रिक्वायरमेंट. तो हेड ऑफिस विल कंपेल, हेड ऑफिस अगेन विल प्लेस ऑर्डर. तो डिले होगा. ब्रांचेस एट डिफरेंट प्लेसेस कैनॉट टेक एडवांटेज ऑफ लोकलाइज परचेस. Suppose rice is very good in burger, so you have to purchase a burger. Branch can purchase rice from burger. So a vegetable is good in Sambalpur, or vegetable is good in burger. We can purchase from localized market at very less cost, because it is available here. More mass production is there. If you purchase from Bhubaneswar rice and from Bhubaneswar you purchase the vegetable, and again the Bhubaneswar office will send to Sambalpur, then in more cost will take place. So you want to focus on cost cutting advantages. Chances of misunderstanding are there, because branch will be telling something. Branch एक बात बोलता होगा, head office एक बात सुनता होगा. Head office will do on his own. तो कुछ misunderstanding होने का ज्यादा chances है. Because 10, 15, 20, 30, 40 branches बोलेगा head office को. High initial cost, separate purchase departments, purchase of material, because हर separate department होना चाहिए head office में. तो उसको establish करने के लिए ज्यादा पैसा खर्चा होना पड़ेगा. Purchase officer का क्या qualification? What should be the qualification of purchase officer? He should be a person of undoubted integrity.
So whatever is good, whatever is perfect, whatever is true, he should focus on that. Number two, this should be a complete information material. Material का बहुत पूरा information उसको होना चाहिए. He should maintain proper record. जो भी material खरीदेगा शुरू से last तक जब तक material purchase करने से deliver जब तक होने सब record maintain करेगा. He should have a proper record. पूरा record maintain करेगा. Purchase orders से लेके quotation लेके delivery तक पूरा loading, unloading, packing सब का result रखेगा. He should have good knowledge of sale of goods in 1930. जो sale of goods 1930 है उसमें व्हाट आर द रूल्स रेगुलेशन परचेज ऑफिसर याद रखना पड़ेगा. और एक चीज मैं बोल दे रहा हूँ उधर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 जो है उसको भी याद रखना पड़ेगा बिकॉज एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट भी होगा. अच्छा ऑर्गेनाइजिंग कैपेबिलिटी होना चाहिए, एबिलिटी होना चाहिए, डिसीजन अच्छा होना चाहिए और जल्दी होना चाहिए. नॉलेज ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी, हमको इकोनॉमिक पॉलिसी होता है डिमांड सप्लाई रूल्स रेगुलेशन हमारा इकोनॉमी के ऊपर क्या हो रहा है, ज्यादा डिमांड कहाँ पर है, ज्यादा सप्लाई कहाँ पर है, उसको देख के उस हिसाब से वो उसको लॉ ऑफ डिमांड को देख के डिफरेंट रूल्स एंड ऑल रेगुलेशन आर देयर. अब इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आल्सो उसको फॉलो करके परचेज ऑफिसर खरीदेगा. इट शुड बी अवेयर ऑफ द पॉलिसी ऑफ द फार्म. फार्म का पॉलिसी क्या है रिगार्डिंग टर्म्स ऑफ पेमेंट, टर्म्स ऑफ परचेजिंग एंड टर्म्स ऑफ कलेक्टिंग द मटेरियल, एवरीथिंग ही शुड बी अवेयर. ये है पांच इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ परचेज डिपार्टमेंट. इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थ्योरी क्वेश्चन आई वॉन्ट टू टेल टू द लर्नर्स. फर्स्ट स्टेप व्हाट द परचेज डिपार्टमेंट डू, द परचेज डिपार्टमेंट गेट द परचेज रिक्विजिशन. कहाँ से परचेज रिक्विजिशन मिलेगा, तो स्टोर कीपर पहले उसको देगा. ये पांचों डिटेल का हम डिटेल पांचों स्लाइड किए हैं उसको पढ़ेंगे. सेकंड है एक्सप्लोरिंग द सोर्सेस ऑफ सप्लाई एंड चूजिंग द सप्लायर प्रिपरेशन एग्जीक्यूशन. उसका बाद खरीदने के बाद वो सप्लाई देखेगा कहाँ पर है, उसको सप्लाई को चूज करेगा. उसका बाद वो परचेज ऑर्डर प्लेस करेगा, परचेज ऑर्डर प्लेस करेगा सप्लाई को परचेज ऑर्डर देगा, उसका जो चीज आएगा उसको रिसीव करेगा, उसको देखेगा जो परचेज ऑर्डर है उसी हिसाब से मटेरियल आया है नहीं आया है, उसका फाइनल वेरीफाई करेगा फिजिकल वेरिफिकेशन और जो ऑर्डर वो दिया है वो ठीक है कि नहीं है, उसका बिल वो पेमेंट करेगा. उसका डिटेल हम अभी देखेंगे. पांच स्लाइड परचेज रिक्विजिशन ये क्या है. परचेज ऑफिसर परचेज डिपार्टमेंट में वो परचेज रिक्विजिशन खुद का आपसे नहीं करेगा, पहले उसको मिलेगा स्टोर कीपर से. देखिए हमारा स्टोर में चीज नहीं है, आप ये चीज मंगाइए. परचेज ऑफिसर डज नॉट इनिशिएट एनी एक्शन फॉर परचेज ऑफ मेरा ओन, ही विल गेट रिक्विजिशन फ्रॉम द स्टोर कीपर बिकॉज इट इज अ फॉर्म यूज इज अ फॉर्मल रिक्वेस्ट परचेज डिपार्टमेंट टू परचेज, इट इज प्रिपेयर बाय स्टोर कीपर एंड वो तीन कॉपी करेगा. एक कॉपी खुद का पास रखेगा, एक स्टोर कीपर और एक जिसको भेजेगा जो उसको ऑथराइज करेगा. स्टोर कीपर को पास देगा आप जो दिए हैं ऑर्डर लीजिए इतना मैं ऑर्डर कर रहा हूँ, खुद का पास एक रहेगा रेफरेंस के लिए और हायर अथॉरिटी को भेजेगा जो फाइनेंस सेक्शन अकाउंट सेक्शन उसको अप्रूव करेगा. सेकेंड सोर्सेज ऑफ सप्लाई मस्ट बी सिलेक्टेड, कहाँ से सप्लाई आएगा, कौन सा कितना सप्लायर है उसका पास, परचेज ऑफिसर का पास परचेज डिपार्टमेंट में डिटेल सप्लायर है, डिटेल एड्रेस है सप्लायर का. परचेज रिक्वेस्ट मिलने का बाद वो खोजेगा लिस्ट ऑफ सप्लायर नेम्स एंड एड्रेस, उसका बोल बोलेगा कोटेशन बोलेगा इन्वाइट करने के लिए यू बाय इशू टेंडर. कोटेशन मीन्स यू कोट योर प्राइजेस ऑफ द प्रोडक्ट यू वॉन्ट टू सप्लाई एंड यू गिव द इट इज अप्लाई बाई वे ऑफ टेंडर. आफ्टर कोटेशन वो क्या करेगा, वो परचेज ऑफिसर परचेज डिपार्टमेंट में बैठ के कंपैरेटिव स्टडी करेगा डिफरेंट सप्लायर्स एंड जो अच्छा है अच्छा कैसे वो देखेगा कौन सा अच्छा है ऑन प्राइस ऑन टर्म्स ऑफ पेमेंट क्वांटिटी फाइनेंशियल कंडीशन रिलायबिलिटी कैपेसिटी स्पेशली एक्सेट्रा बहुत सारा है उसको देख के उसको सिलेक्ट करेगा एक जन को. उसका द परचेज डिपार्टमेंट विल प्रिपेयर द ऑर्डर एंड इट इज ऑर्डर इज एन एग्रीमेंट टाइप रिटन ऑथराइजेशन सप्लाई टू सप्लाई द मटेरियल, इट इज एविडेंस ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन बायर एंड सेलर. वो पांच कॉपी होगा ऑर्डर करके देगा जिसको देना है वो सप्लायर को भेजेगा, एक तो सप्लायर को भेजेगा एक तो रिसीविंग डिपार्टमेंट को भेजेगा जो उसको रिसीव करेगा, एक तो जो पर्सन जो इनिशिएट करेगा उसको देगा बिकॉज उसको इनिशिएट करना है परचेज ऑफिसर में भी. फोर्थ अकाउंट डिपार्टमेंट भेजेगा और लास्ट परचेज डिपार्टमेंट को भेजेगा रेफरेंस के लिए. उसका उसको रिसीव करेंगे और इंस्पेक्ट करेंगे परचेज ऑर्डर को, फाइल मेंटेन करना है, रिसीव करेंगे, लोडिंग अपलोडिंग करना है, अनपैकिंग करना है, क्वांटिटी देखेंगे फिजिकल कंडीशन और क्वांटिटी को हम लोग वेरीफाई करेंगे. बड़ा ऑर्गेनाइजेशन में सेपरेट डिपार्टमेंट है बट इस स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन सब स्टोर के ऊपर ही काम करता है. बड़ा ऑर्गेनाइजेशन में परचेज डिपार्टमेंट है परचेज ऑफिसर है, अगर छोटा ऑर्गेनाइजेशन परचेज डिपार्टमेंट परचेज ऑफिसर नहीं है तो स्टोर कीपर हर चीज करता है. चेकिंग एंड पासिंग ऑफ बिल फॉर पेमेंट क्या करेगा, लास्ट टाइम इनवॉइस भेजेगा, पहले बिल भेजेगा स्टोर और अकाउंट सेक्शन को, देखो वेरीफाई करो, स्टोर देखेगा हाँ इतना चीज आया है उसको copy to account section will approve for payment. Regarding the foreign terms to be taken into account by account section, trade discount है कि नहीं है, cash discount है कि नहीं है, transfer facility है या नहीं,
सेल टैक्स अगर ऐड कुछ हुआ है, एक्सेल कुछ ऐड हुआ है, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कुछ ऐड हुआ है, इंटरेस्ट और इंश्योरेंस चार्जेस कुछ है कि नहीं, ये इसको देखना पड़ेगा। रिगार्डिंग स्टोर्स कंट्रोल, स्टोर्स में आ गया तो उसको हम कंट्रोल कैसे करेंगे? अभी तो चीज आ गया स्टोर को, तो पर उसको रखेगा कैसे कंट्रोल करेगा? तो इसका तीन थो मेजर चाहिए है। पहला है लोकेशन, उसका बाद है आपका लोकेशन एंड लेआउट, उसका बाद है आपका क्लासिफिकेशन एंड कोडिफिकेशन, थर्ड है स्टैंडर्डाइजेशन सिंप्लीफिकेशन। पहले लोकेशन कहाँ पर रखेगा, उसको अच्छा से प्लान करना पड़ेगा, बिकॉज जहाँ पर रहेगा वो नियर टू रिसीविंग डिपार्टमेंट रहने से अच्छा, एंड सो दैट इट विल अवॉइड डिलेइंग मूवमेंट ऑफ मटेरियल। लेआउट स्पेशल अटेंशन देना चाहिए, कैसे स्टोरेज होगा, रैक्स में रहेगा, बीन्स में रहेगा, कैसे रहेगा, सो दैट चीज अच्छा रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए। देन उसको क्लासीफाई करेंगे, कैसे क्लासीफाई करेंगे, यूसेज के हिसाब से हम क्लासीफाई करेंगे, जौन सा ज्यादा यूज होता है उसको डिफरेंट में रखेंगे, जो सा कम यूज होता है उसका सेकंड फेज में रखेंगे, जो सा टोटल यूज नहीं होता है उसको लास्ट में रखेंगे। वो कैसे करते हैं, कोडिफिकेशन हम कर सकते हैं, कुछ कोडिफिकेशन कर सकते हैं अल्फाबेटिक और न्यूमेरिक, ठीक है, ए बी ऐसे भी दे सकते हैं, और A1, A2, B1, B2, बिकॉज उसको हम मैकेनाइज वे में करेंगे, कोडिफिकेशन मैनुअली करेंगे, और इट हेल्प्स इन मटेरियल कंट्रोल। आजकल बड़ा बड़ा कंपनी में उसको ये भी हो गया है, उसको फॉर्मेलिटी ठीक है नहीं है कम कर देंगे और उसको सिंपलीफाई कर देंगे, ज्यादा उसका ऊपर ज्यादा कुछ डाउट लेना नहीं चाहिए। दो टाइप का मेथड है स्टोर से कैसे कंट्रोल होगा, एक तो बिन कार्ड है, वो बिन कार्ड मतलब एक कार्ड है बट नॉट लाइक ए कार्ड बट लाइक ए रिकॉर्ड, क्योंकि रिकॉर्ड्स लाइक जैसे किताब में रखते हैं रिकॉर्ड, वैसे एक तो है कार्ड, बड़ा कार्ड जैसे, वो क्या रखेगा, रिकॉर्ड ऑफ क्वांटिट्यूड। स्टोर ट्रेजर क्या रखेगा, क्वांटिटी और वैल्यू, मतलब क्वांटिटी प्राइस वैल्यू तीनों रखेगा, इधर खाली रखेगा क्वांटिटी प्राइस नहीं। बिन कार्ड, बिन कार्ड कौन मेंटेन कर रहा है, स्टोर कीपर, स्टोर ट्रेजर कौन मेंटेन कर रहा है, कॉस्टिंग डिपार्टमेंट, सेपरेट डिपार्टमेंट बड़ा बड़ा ऑर्गेनाइजेशन में रहता है। बिन कार्ड ऑर्गेनाइजेशन का अंदर रहेगा और स्टोर ट्रेजर ऑर्गेनाइजेशन का बाहर में रहेगा। बिन कार्ड ईच ट्रांजेक्शन इंडिविजुअली पोस्टेड, हर ट्रांजेक्शन एक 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 बार पोस्टेड होगा, स्टोर ट्रेजर ट्रांजेक्शन पोस्ट होगा, समराइज होगा, पोस्टेड पीरियोडिकली, इंडिविजुअली उसको पोस्ट नहीं करते हैं। बिन कार्ड पोस्टेड बिफोर ट्रांजेक्शन टेक प्लेस, ये ट्रांजेक्शन होगा पहले उसको पोस्टिंग कर देते हैं जान के, स्टोर ट्रेजर ट्रांजेक्शन होने के बाद हम उसको पोस्टिंग करेंगे। 5 R इज वेरी इंपॉर्टेंट, मेटेरियल हम कंट्रोल करेंगे 5 R में, ऑलरेडी मैं ये बोल चुका हूँ, इंफॉर्मेशन सही होना चाहिए, वक्त सही होना चाहिए, क्वांटिटी अच्छा होना चाहिए जहाँ से, और क्वालिटी अच्छा होना चाहिए, और जगह अच्छा होना चाहिए, ये 5 R इज एसेंशियल फॉर मेंटेनिंग मेटेरियल कंट्रोल। और दूसरा चीज उसका है जो अकाउंटिंग एस्पेक्ट है मेटेरियल का, किसे रखे हिसाब रखेंगे, और उसका ऑपरेशनल एस्पेक्ट जो डेली आता है जाता है, यू कैन टेल इट इज इन फॉर्म ऑफ वर्किंग कैपिटल ऑल्सो, उसको भी हमको मेंटेन करना पड़ेगा। Purchasing, storing, using material, हम already definition पढ़ चुके हैं। Effective control also requires systematic preparation of periodic summaries and report. Control कैसे रहेगा? अगर हम उसको preparation नहीं करेंगे, उसका summary, उसका periodic report, तो control नहीं रहेगा। उसको PP prepare हमको करना पड़ेगा। क्यों material control चाहिए? ये 7 point है। Because हमको regularly material, continuous supply of raw material चाहिए। Because people should come and take the material from the store. They should not go without any taking any material, empty hand. नो एक्सेसिव इन्वेस्टमेंट मेटल, ज्यादा ओवर स्टॉकिंग हमको नहीं करना चाहिए, बिकॉज ज्यादा इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, मेटल रहेगा लेकिन खत्म नहीं होता स्टोर से। नो रिस्क ऑफ स्पॉइलेज एंड ऑब्सोलेंस, बिकॉज ज्यादा मेटल रहेगा तो उसका स्पॉइलेज भी होना चाहिए, कुछ डैमेजेस हो सकता है, कुछ उसमें वेस्टेज हो सकता है, तो उसको जितना रखेंगे उतना बेच पाएंगे, फिर हम जैसे रेडीली अवेलेबल हो सकता है मेटल, उसी हिसाब से हम देखेंगे। रेडी इन्फॉर्मेशन अबाउट अवेलेबिलिटी मेटेरियल, मेटेरियल जैसे हमको मिलता होगा रेडीली वो भी हमको देखना पड़ेगा। मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ मटेरियल, ये जैसे मटेरियल में हम कुछ मिस अप्रोप्रिएट नहीं करेंगे, जैसे चावल में हम गुड़ी कुछ डाल देते हैं तो चावल बढ़ जाता है, ज्यादा वजन हो जाता है, ज्यादा वेट इंक्रीज होता है वेट ऑफ द राइस, तो उस टाइप का हम मिस अप्रोप्रिएशन नहीं करेंगे, उसको हमको अच्छा से कंट्रोल करना पड़ेगा। प्राइस रीजनेबल प्राइस शुड बी देयर, बिकॉज कस्टमर वांट बेटर क्वालिटी ऑफ गुड्स एट रीजनेबल प्राइस, तो प्राइस इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड राइट अमाउंट ऑफ पेमेंट टू सप्लायर, जितना हम चीज लाए हैं जितने अमाउंट का उस हिसाब से उसको पेमेंट देना होगा सप्लायर। एसेंशियल, व्हाई इट इज एसेंशियल,
इट इज एसेंशियल बिकॉज प्रॉपर शेड्यूलिंग मेटेरियल होना चाहिए, पहले क्या क्रिटिकल मेटेरियल कौन सा है, ज्यादा जरूरी मेटेरियल क्या है, नॉन क्रिटिकल मेटेरियल क्या है, लेस क्रिटिकल मेटेरियल कौन सा है, तो बस पहला इंपॉर्टेंट मेटेरियल है रिलेटिंग टू मेडिसिन बिकॉज इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, अगर नहीं होगा आदमी मर जाएगा, तो दैट मेटेरियल शुड बी परचेज फर्स्ट. सेकेंड अनदर इंपॉर्टेंट रिलेटेड मेडिसिन इज फूड. सेकेंड इंपॉर्टेंट मेटेरियल इज दैट रिगार्डिंग योर milk, suppose you take the example of milk, you take the example of water. So system of internal check is also introduced. Internal check, I'm telling you, it is the work of one person is checked by work of another person. In bank, you can find it's practically applicable. Internal control is that if you check one person is checking the material, then that same person again will check the same material. That same person again will check the material, but different material. That same material will check by another person. So that the chances of minimization error will be less. Adequate record to control material, movement of material, proper classification, codification we have already discussed, purchase of materials should be centralized, already discussed, proper control and coordination already discussed, storage of materials should be well planned, we already discussed, careful choice regarding method of issue of material, this is a very important point, we discussed the different method of issue of material, which material should be issued first, which material should be issued last. We'll discuss the method of issue of metal. Issue of metal which is issued fast will be FIFO, fast in, fast out. We'll discuss today with the problem also. Very, very important that LIFO and FIFO in case of a point of examination. The metal which is coming fast will issue fast is known as FIFO. The metal which is coming fast will issue last will be known as LIFO. And other two methods are also there. Total four methods are there. Perpetual inventory system of metal should be introduced. What is the movement of material coming and going? This is the objective we have, detail I have written already. You have discussed it in the first point. Every point we go to techniques of material cost control. There are five techniques, and that techniques very important. And problem may arise, may come in the examination relating to this technique. You have to understand the theory first, and with accompanying with the theory, you have to know the formula. Different 9 to 10 techniques are there. We'll discuss here. 10 techniques, I think. First is label setting. What is the setting of a material? Label of material that you want to keep in your organization. First one is reorder label. Second one is minimum label. Third is maximum label. Fourth is danger label. Fifth is average stock. अभी डिस्कस करेंगे रीऑर्डरिंग लेवल और दूसरा नाम उसका ऑर्डरिंग लेवल भी है. इसका मतलब है इतना मटेरियल आपका पास होना चाहिए जो आपका स्टॉक और आपका दुकान चलेगा. इट इज द पॉइंट एट व्हिच द स्टॉक ऑफ अ पर्टिकुलर मटेरियल इन स्टॉक अप्रोचेस द स्टोर की पास इनिशियल परसेंटेज ऑफ फ्रेश सप्लाई ऑफ द मटेरियल. जितना मटेरियल है उसको देख के स्टोर कीपर ऑर्डर के लिए अप्लाई करेगा, उसको बोलते हैं ऑर्डरिंग लेवल और रीऑर्डर लेवल. इतना मटेरियल है तो इसके बाद खत्म हो जाएगा, तो उसको देख के स्टोर कीपर अप्लाई करेगा, रिक्विजिशन देगा परचेस ऑफिसर को, परचेस ऑफिसर परचेस डिपार्टमेंट में बैठ के ऑलरेडी हम लोग जो पढ़ चुके हैं 5 स्टेप उसी को फॉलो करेगा. तो उसका दो फॉर्मूला है ऑर्डरिंग लेवल इज इक्वल टू मिनिमम लेवल प्लस कंजप्शन ड्यूरिंग द टाइम टू गेट अ फ्रेश डिलीवरी. दूसरा है रीऑर्डरिंग लेवल इज इक्वल टू मैक्सिमम कंजप्शन इनटू मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड. देखिए आपका अगर मैक्सिमम का रिलेटेड क्वेश्चन में है तो आप सेकंड फॉर्मूला डालेंगे, आपका अगर मिनिमम का रिलेटेड कुछ क्वेश्चन में आप फॉर फास्ट फॉर्मूला डाल. दोनों फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा बिकॉज इसका ऊपर प्रॉब्लम अभी एक तो करेंगे. सी द प्रॉब्लम, कैलकुलेट द ऑर्डरिंग लेवल ऑफ मटेरियल ए फ्रॉम द फॉलोइंग पर्टिकुलर्स. क्वेश्चन को हम तो अच्छा से पढ़ना पड़ेगा. पहले देखिए मिनिमम लिमिट, मिनिमम लिमिट मतलब मिनिमम उसका यूनिट और मिनिमम कंजप्शन, उसको मिनिमम यूसेज भी बोल सकते हैं. मैक्सिमम लिमिट 2500 यूनिट, डेली रिक्वायर्ड फॉर मटेरियल 100 यूनिट, टाइम रिक्वायर्ड ऑफ फेज डेट 10 यूनिट. देखिए क्वेश्चन में कंफ्यूजन करने के लिए दिया है, मिनिमम दिया है मैक्सिमम दिया है, कौन सा लेंगे हम अभी आ जाएगा, कौन सा फॉर्मूला लेंगे. पहले देखिए आपको मैक्सिमम पीरियड दिया है कि नहीं है, नहीं दिया है. टाइम रिक्वायर्ड फॉर फेज डिलीवरी दिया है 10 दिन और डेली रिक्वायरमेंट है 100, तो हमको मैक्सिमम पीरियड वो दिया नहीं है. तो ये जो दिया है कंजप्शन ड्यूरिंग द टाइम टू गेट फेज डिलीवरी, हमको ऑर्डरिंग लेवल का पहला फॉर्मूला में है मिनिमम लिमिट प्लस कंजप्शन ड्यूरिंग द टाइम टू गेट फेज डिलीवरी. मिनिमम लिमिट क्या है तुम्हारा 500 यूनिट, प्लस कंजप्शन क्या है 10 दिन आपको चाहिए, एक दिन में 100, तो 10 × 100 हो गया आपका 1000, 1000 प्लस 5 हो गया 1500 यूनिट. द ऑर्डर फॉर द परचेज ऑफ मटेरियल शुड बी प्लेस्ड व्हेन मटेरियल इन स्टॉक रीचेस 1500 यूनिट.
अब स्टॉक में आपको 15 यूनिट आपको पहुंच गया है तो आपका स्टोर कीपर ऑर्डर प्लेस करेगा 25 ऑफिसर को रिगार्डिंग टू परचेज डिपार्टमेंट रीऑर्डरिंग लेवल। और एक मैं सेकंड फॉर्मुला में आपको दिया हूँ बिकॉज कंफ्यूजन आप होंगे, इसलिए मैं सेकंड फॉर्मुला में और एक एग्जांपल भी दिया हूँ। इधर देखिए मैक्सिमम कंजप्शन दिया 300 यूनिट पर डे, मिनिमम कंजप्शन भी दिया देखो 200 यूनिट पर डे। इधर लेकिन कंजप्शन ड्यूरिंग द टाइम टू गेट फ्रेश दिया नहीं है क्वेश्चन में, ठीक है। तो रीऑर्डर लेवल का सेकंड फॉर्मुला क्या है, मैक्सिमम कंजप्शन इनटू मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड, मैक्सिमम कंजप्शन 300 दे दिया है। तो रीऑर्डर पीरियड में देखिए आपको उस क्वेश्चन को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा उसका मतलब क्या है। 8 to 10 days उसका मतलब है 8 है मिनिमम डेज 10 है मैक्सिमम डेज, और उसका एवरेज अगर लिखा लेंगे 8 + 10/2 तो आपका हो गया 8 + 10 18 by 2 हो गया 9 days, 9 days इज द एवरेज। तो रीऑर्डर लेवल इज इक्वल मैक्सिमम कंजम्पशन इज गिवन 300 यूनिट्स इनटू मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड जो है वो है 10, तो हो गया 3000 यूनिट्स। तो यू शुड बी क्लियर बाय दिस। नेक्स्ट मिनिमम स्टॉक लेवल, इट इज द मिनिमम स्टॉक व्हिच शुड बी प्रेजेंट इन द स्टोर एट ऑल टाइम सो दैट कस्टमर आएगा लौट के नहीं जाएगा, इतना स्टॉक तो आपके पास होना चाहिए। उसका फॉर्मूला है रीऑर्डरिंग लेवल माइनस नॉर्मल कंजप्शन इनटू नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड। नॉर्मल कंजप्शन का दूसरा नाम है एवरेज कंजप्शन, नॉर्मल रीऑर्डर पीरियड का दूसरा नाम है एवरेज रीऑर्डरिंग पीरियड। मैक्सिमम स्टॉक लेवल तक इतना यदि मैक्सिमम रहना चाहिए, इससे और ज्यादा नहीं रहना चाहिए, और ज्यादा रखोगे तो ओवर स्टॉकिंग हो जाएगा। उसका मतलब होगा एक्सेप्ट जो इन्वेस्टमेंट आप किए हो स्टॉक में कुछ फायदा नहीं होगा, इतना मैक्सिमम होना चाहिए उससे ज्यादा नहीं, बिकॉज इस क्वांटिटी फिक्स होता है देयर मे बी नो ओवर स्टॉकिंग। तो हर ऑर्गेनाइजेशन कुछ मिनिमम कुछ मैक्सिमम कुछ रीऑर्डर कब करेंगे ऑर्डर कब करेंगे ये सब फिक्स रहता है हर ऑर्गेनाइजेशन जो हम कॉस्ट अकाउंटेंट हमको बताता है, तो हमको करना पड़ेगा। इसलिए हम लोग पढ़ते हैं मैक्सिमम स्टॉक लेवल इज कॉल्ड रीऑर्डर लेवल प्लस रीऑर्डरिंग क्वांटिटी माइनस मिनिमम कंजप्शन विद इन ब्रैकेट इनटू मैक्स मिनिमम रीऑर्डर पीरियड। अभी इसका प्रॉब्लम करेंगे इन दोनों का बाद। डेंजर लेवल मतलब ये स्टॉक ऐसे रीऑर्डर गया जो और अभी इश्यू ऑफ स्टॉक नहीं होता है, सप्लाई नहीं हो पाएगा, बंद हो गया दुकान बंद हो जाएगा और प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा, तब इतना लेवल पहुंच गया है। डेंजर लेवल का फॉर्मूला हो गया एवरेज कंजप्शन इनटू मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड फॉर इमरजेंसी परचेज, इमरजेंसी परचेज में तब तक पहुंच गया है ये एवरेज स्टॉक लेवल। तो इसमें दो फॉर्मूला है, इसको भी ध्यान से याद रखना है। पहला है मिनिमम स्टॉक लेवल प्लस हाफ ऑफ रीऑर्डरिंग क्वांटिटी, और दूसरा है मिनिमम प्लस मैक्सिमम रीऑर्डर बाय 2। इसका भी एक इलस्ट्रेशन करेंगे। इफ मिनिमम स्टॉक लेवल इज 20,000 एंड एवरेज स्टॉक लेवल इज 40,000 फाइंड द रीऑर्डरिंग क्वांटिटी। थोड़ा घुमा के दिया है क्वेश्चन, लेट्स सी। एवरेज स्टॉक लेवल इज इक्वल टू फॉर्मूला है मिनिमम स्टॉक लेवल प्लस हाफ ऑफ रीऑर्डरिंग क्वांटिटी। तो इसको इस साइड ले आइए, एवरेज स्टॉक को एवरेज रीऑर्डरिंग क्वांटिटी को लेफ्ट साइड ले आइए, एवरेज स्टॉक को राइट साइड ले आइए, तो माइनस हो जाएगा माइनस हाफ ऑफ रीऑर्डरिंग क्वांटिटी इज इक्वल टू एवरेज स्टॉक लेवल माइनस मिनिमम स्टॉक लेवल। तो रीऑर्डर हाफ ऑफ रीऑर्डरिंग क्वांटिटी एवरेज स्टॉक लेवल आपको 40,000 दिया है और मिनिमम स्टॉक लेवल 20,000 दिया है, तो आपका आ गया 20,000। रीऑर्डरिंग क्वांटिटी जो हाफ है 2 को उस साइड ले जाइए, तो आपका हो गया रीऑर्डरिंग क्वांटिटी इज इक्वल टू 20,000 इनटू 2 इज इक्वल टू 40,000 यूनिट्स। This is very important illustration because it will cover everything. Illustration 4. In a company, weekly, minimum and maximum consumption metal are of A are 25 and 75 units. See, minimum hai 25 units, maximum hai 75 units. Uska average ko pata ho ja raha hai 25 plus 75 by 2. Matlab 100 by 2 is equal 50 units. Reactor quantity hai 300 units. Metal ka minimum period hai 4 weeks. Idhar weeks mein diya dekho, us side mein days mein diya tha. It can be in weeks, it can be also days. Metal received within 4 to 6 weeks from the issue of supply order. जब से supply order issue है, तब से 4 से 6 weeks के अंदर आपका metal receive हो जाएगा. तो 4 weeks और maximum है 6 weeks. आपका average भी निकाल पाएंगे, normal reorder period भी निकाल पाएंगे. 4 + 6/2 is equal to 10/2 is equal to 5. Calculate minimum level and maximum level of delay. तो minimum level का formula डालते हैं पहले. पहले question को देख के आप पहले formula डाल दीजिए. उसका formula डालने के बाद व्हाट एवर इन्फॉर्मेशन इज गिवन इन द क्वेश्चन उसमें वो डाल दीजिए फॉर्मूला में, जो बच गया वो आपको पता चल जाएगा कैसे निकालने के लिए। तो मिनिमम लेवल उसको हमारा ये दिया है, हमको पहले निकालना पड़ेगा रीऑर्डर लेवल। तो रीऑर्डर लेवल में निकालने से क्या पता चलेगा, रीऑर्डर लेवल में लिया है मैक्सिमम कंजप्शन 75 यूनिट्स इंटू मैक्सिमम रीऑर्डर पीरियड 6 वीक्स, तो आ गया 450 यूनिट्स। तो रीऑर्डर लेवल हमारा 450 यूनिट्स आ गया, तो हमको रीऑर्डर लेवल नहीं निकालने से हम मिनिमम लेवल नहीं निकाल पाए।
So minimum level is equal to the order level like 450 units minus normal consumption. Already main bol chuka hu 25 plus 75 by 2. In the niche dekhiye calculation bhi hua hai. 25 minutes average normal average consumption is equal to 25 minutes plus 75 minutes by 2 is equal to 50 units. Hamara average period dekhiye consumption calculation hua hai 4 weeks plus 6 weeks by 2 is equal to 5 weeks. So that daliye 50 units into 5 weeks. So 450 minus 250 is equal to 200 units minimum level at. Maximum level is equal to reorder level plus reorder quantity minus minimum consumption into minimum reorder period. Reorder ne already hamara likha hai 450 units nikal chuka hai. Reorder quantity question mein 300 units diya hai minus normal consumption 25 units into normal reorder period 4 weeks. Total hamara aa gaya 650 units. This illustration we covered minimum level, maximum level, normal also level and also reordering level. Then we will go to second level setting. Isme kya hai? What is economic ordering quantity? It is that ordering quantity in which the company will place one purchase order and it will minimize both carrying and ordering cost. Ek purchase order wo karega jisme aapko har mahina aapko purchase karte the, aap 6 mahina mein 3 mahina mein ek bar aapko purchase karna khareedna padega. The total cost of material include three aspects. One is total acquisition cost. What is acquisition cost? The cost of purchasing of the material from the seller, total ordering cost and total carrying cost. Carrying cost is the cost holding the material in store. The cost of storage space, godown mein rakhte hain, bins mein rakhte hain, racks mein rakhte hain, aur abhar deterioration ke liye kya kya cheez karte hain godown mein, jo bhi kharcha hota hai usko bolte hain carrying cost. Spoilage nahi hoga aur kuch interest agar dete hain, kuch amount agar kuch aapko invest kiye usme. So ordering cost, cost of placing order. Ab jo order place karte hain wo जो स्टाफ है वो जो इन्वॉल्वमेंट है पर्चे डिपार्टमेंट में इंस्पेक्शन डिपार्टमेंट में पेमेंट डिपार्टमेंट पे और स्टेशनरी पोस्टर टेलीफोन होते हैं वो जो खर्चा होते हैं उसको सब मिला के एक्विजिशन कॉस्ट प्लस कैरिंग कॉस्ट प्लस ऑर्डरिंग कॉस्ट बोलते हैं इकोनॉमिक ऑर्डरिंग क्वांटिटी ईओक्यू. एक बार आप ऑर्डर कीजिए जिसमें इकोनॉमी होगा हमारा ऑर्डरिंग का खर्चा कम होगा. क्यू है इधर क्वांटिटी टू बी ऑर्डर. सी है कंजप्शन ऑफ मटेरियल कंसर्न यूनिट ड्यूरिंग ए ईयर. ओ है कॉस्ट ऑफ प्लेसिंग वन ऑर्डर इंक्लूडिंग कॉस्ट ऑफ रिसीविंग गुड्स कॉस्ट ऑफ गेटिंग आइटम इनटू फार्म इन्वेंटरी. आई है इंटरेस्ट पेमेंट इंक्लूडिंग वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट. लिस्टेशन 5 यूनिट ऑफ मटेरियल एक्स कॉस्ट 50 रुपीज. ईयरली कंजप्शन है 20,000 यूनिट. तो हमारा सी आ गया 20,000. फॉर्मूला हमको पता है ई ओ क्यू और क्यू इज इक्वल टू 2 सी ओ बाई आई होल स्क्वायर रूट. 2 into 20,000, CA 20,000. Cost of placing one order is 20, O is 20, and interest including variable cost is 10. Already 10 per annum. Already हम को देखे थे interest cost is per unit देखना है. Per unit हमारा material cost है 50. तो 50 का अब 10 हो गया 5 rupees. तो 2 into 20,000 into 20 by 5 होल्स कर तो हो गया 400 unit. अगर 400 unit आप order place करेंगे, तो ordering carrying cost will be minimized. In spite of ordering the material regularly. The third aspect is just-in-time inventory. It is the purchase of material in which the delivery would be assured before user demand. मतलब different quantity for each if demand fluctuate. ये एक तो नया चीज latest trend है inventory management में. Order के और फटाफट आपका पास पहुंचेगा. There is no intermediary, no middleman, etc. Nothing. There should not be, उसका फीड पॉइंट में देखिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, there should not be any intermediary स्टोर कीपर. अब ऑर्डर किए आपको आगे पहुंचेगा. तो दिस अ फास्ट लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इन विच यू जस्ट इन टाइम. अभी ऑर्डर किए 5-10 मिनट का आके फटाफट आपका पास पहुंच गया. इट डज नॉट होल्ड अजम्पशन ऑफ योग. योग का जो अजम्पशन है कि मार्केट कंडीशन रिमेनिंग स्टेबल, दिस परफेक्ट कमिंग टू होल्ड कस्टमर कमिंग अजम्पशन, ये जो अजम्पशन इसमें नहीं है. जस्ट इन टाइम इन्वेंटरी का देखिए आप, जो जोमाटा फोमाटा फटाफट ऑर्डर किए उसका उनका पास कुछ नहीं है, दूसरे से फटाफट बना रहे बोल के ले आ रहे हैं फटाफट. एफटीसी एनालिसिस इज एन इंपॉर्टेंट एनालिसिस. वहां उसको कैटेगराइज किए ए बी और सी में. ए को मतलब, ए का मतलब हाई कंजप्शन वैल्यू, मैं बोल रहा था मेटल का स्पेसिफाई कर पाएंगे. बी है मॉडरेट कंजप्शन वैल्यू. सी है लो कंजप्शन वैल्यू. ए इज वेरी स्ट्रिक्ट कंट्रोल आपको रखना पड़ेगा, बी मॉडरेट और सी लूज कंट्रोल. ए का ज्यादा ऑर्डरिंग होगा बिकॉज इंपोर्टेंट है, और सी में सी कम ऑर्डरिंग होगा 1-3 months, एंड बी में सी में 1-6 months. मैक्सिमम एफर्ट टू रिड्यूस लीड टाइम बिकॉज ज्यादा जल्दी पहुंचना है, ज्यादा टाइम लगाना इनसे होगा नहीं. बी का मॉडरेट टाइम और सी का मिनिमम एफर्ट्स.
A must be taken care of by senior officer, B by middle management, C by clerical staff. A आपको review मिलता है after every 15 days and B after every 3 months and C annual review. A sources supplies as many sources as possible for each item. B three or more eligible sources. C also three or more eligible sources. Follow up maximum follow up takes place in A. B also periodic follow up. C follow up in exceptional cases. Other there is no follow up in C. Septic available is very low in A. In case of B very only low and C high septic stuff. And in case of A central is purchased, we have discussed. In case of B centralized and decentralized, both are adapted. And in case of C decentralized, rigorous value analysis takes place in case of A. In case of B moderate and in case of C minimum. Another is VAD analysis known as vital, essential, durable, used for control of spare parts. Because if you don't give the spare parts, you cannot use the material machinery. Machinery cannot function. And thus, what is vital? Vital means the stock out of which even for a short time will stop production. Agar stock nahi hai, to production band ho jayega. This is very important, vital. Essential kya hai? The absence of which cannot be tolerated for a few hours or day. Essential hai, lekin kuch ghante, kuch din tak hum usko chala payenge, uska to nahi chala payenge, band ho jayega. What is desirable? The spare which are needed, but the absence for even a week will not give to stoppage of production. Desirable hai, chahiye, but agar ek week tak hoga bhi, ab we can manage the production. Number six is perpetual inventory system, another important method. It is record of physical movement of stock. कहाँ से आता है, कहाँ से जाता है, कितना balance उसका है, कितना stock है, पहले कितना था, opening कितना था, closing कितना है, कितना आ रहा है, हर daily में कितना आ रहा है, daily कितना month में कितना consumption हो रहा है, इसको वो record करेगा. Planning of production, because कब खत्म हो रहा है material, कब production करेगा, वो भी उसको सब वो बोलेगा. Error and status of stock ready discover because अगर वो opening closing purchase का हिसाब रखेगा तो पता चल जाएगा कहाँ पर errors है कहाँ पर status है. It summarizes the receipt and issue of metal periodically from the store judge and posted to metal control. Whatever metal is coming, detailed records is kept by perpetual inventory system. Already, हम पढ़ चुके हैं bin card और store judge के बारे में. Double bin is also a very outdated and expensive technique. It is suitable for metal of very less value. आजकल और ये मेंटेन भी नहीं होता है, but दो तो bin है, एक production के लिए एक bin है. Metal issue for production for the fast compartment. And metal from the second component not changing regularly. So, अगर एक bin खत्म हो गया तो दूसरा bin दूसरा में लगाएंगे. It is followed very small organization. This method is now outdated. Input-output ratio is also very used very lessly because it is a type of ratio analysis technique. It is used in ratio while taking management decision. बोलते हैं कितना आता है unit production के लोग कितना unit output निकलते हैं. Input कितना output कितना. उसके लिए वो ratio बोलते हैं निकालने के लिए. Units input-output ratio का formula है. Units of input data to units output into 100. It compared with the standard input and output. How much production के लिए material डाले हैं, कितना output निकल रहा है. If the actual is higher than standard, then is inefficiency. If actually less than standard, then is inefficiency. Number 9 is inventory turnover ratio. It is another important exercising turnover ratio is very used. It is also one of the important technique of risk analysis. Cost of metal formula is cost of metal consumed in the period. Get the cost of average stock held in the period. If you want to convert in days, then inventory turnover in days is equal to days during the period. That way, inventory turnover ratio. Four type of stock rehta hai, fast moving, slow moving, dormant moving, and obsolete. Low ratio, agar aap pata chala inventory turnover ratio low hai, matlab slow moving stock hai. ज़्यादा उसको ज़रूरत नहीं होता है, slow उसका sell हो रहा है. अगर high ratio दिखा रहा है, तो fast moving है, तो ज़्यादा उसका sell हो रहा है, important ज़्यादा है. Another also FNSD. This is already I have told there are four types: fast, normal moving, slow, and dead. This I divide the items of store into four categories in a descending order of importance. Pehla hai fast, jo zyada khatam hota hai short period mein. Uska normal jo average mein khatam hota hai, average time le leta hai. Slow jo slowly khatam hai, frequent interval mein usko nahi hum issue karte hain. Bahut time lagta hai usko, long period 2 years, 3 years mein slow mein khatam hota hai. Dead, D stands for dead items and consumption is nil, totally khatam nahi hota hai. Then agar metal control ka baat, agar metal mein losses ho gaya, so kaise hum usko treatment karenge. Metal losses ka 4 type hai, wastage hai, scrap hai, defective hai, spoil hai.
हर टाइप का दो टाइप का वेस्टेज, दो टाइप का नॉर्मल वेस्टेज अबनॉर्मल, नॉर्मल लॉस अबनॉर्मल लॉस, नॉर्मल वेस्टेज अबनॉर्मल वेस्टेज, नॉर्मल डिफेक्टिव अबनॉर्मल डिफेक्टिव, नॉर्मल स्पॉइलेज अबनॉर्मल स्पॉइलेज। नॉर्मल वेस्टेज क्या है? नॉर्मल वेस्टेज जो आपका ड्यू टू अराइजेस, ड्यू टू इवेपोरेशन, ड्राइंग, केमिकल रिएक्शन एक्सेट्रा में आप गैस स्मोक अपने आप उठ जाता है, उसको बोलते हैं नॉर्मल। अबनॉर्मल जो आपका रहेगा घर दुकान में रहेगा, कोई चोरी हो जाता है एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इन्होंने अबनॉर्मल वेस्टेज। स्कार्प डिस्कार्डेड मटेरियल, अगर कुछ मेटेरियल उसका वैल्यू कम गया है उसको बेचना आप चाहते हैं, जैसे आप अगर वुड का कुछ कर रहे हैं, सॉ डस्ट एंड कट पीसेस छोटा छोटा वुड को उसको बेचते हैं, उसको बोलते हैं स्कार्प। नॉर्मल स्कार्प एंड अबनॉर्मल स्कार्प इज ट्रांसफर टू कॉस्टिंग पीएल अकाउंट। डिफेक्टिव क्या है? कुछ चीज बनाने के लिए कुछ कुछ चीज खराब हो जाता है बनाने के टाइम में, उसको बोलते हैं पुअर सेल्समैनशिप। और परफेक्शनिस्ट नहीं होगा तो खराब हो जाएगा थोड़ा थोड़ा। बेड सुपरवाइजेशन, पुअर वर्किंग कंडीशन, वो भी आता है नॉर्मल और अबनॉर्मल। स्पॉइलेज, कुछ चीज बनाने के बाद उसको मेंटेनेंस हम नहीं कर पा रहे हैं, मेटेरियल अच्छा नहीं है तो स्पॉइल हो जाता है, वो भी टू टाइप का है, नॉर्मल स्पॉइलेज और अबनॉर्मल स्पॉइलेज। अभी मेटेरियल कंट्रोल कैसे करेंगे, क्या क्या खाने से कंट्रोल मेटेरियल लॉसेस अच्छा से रहेगा? पहला है मेटल लॉस कंट्रोल करने के लिए हमको अच्छा क्वालिटी मेटल हमको यूज करना पड़ेगा। उसका नंबर टू, यू टू सुपरवाइज एंड रिपोर्ट रेगुलरली रीजन क्या है। नंबर थर्ड, स्टैंडर्डाइज प्रोडक्ट यूज करना है, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के हिसाब से उसका स्टैंडर्ड देखना है, एक्चुअल डिविजन क्या है उसको कंपेयर करना है, और ISO मार्क, ब्रांडेड मार्क, ASI मार्क, ब्रांडेड चीज हमको यूज करना है। कंट्रोल शुड स्टार्ट विद द डिजाइनिंग ऑफ द प्रोडक्ट। अगर डिजाइनिंग हम अच्छा करेंगे प्रोडक्ट का, हम सोर्स अच्छा करेंगे, लोकेशन अच्छा करेंगे, सर्वे अच्छा करेंगे, प्रोडक्ट कैसे होना चाहिए, तो देन कंट्रोल शुड बी गुड। प्रॉपरली ट्रेन पर्सनल शुड बी एम्प्लॉयड। अगर अच्छा ट्रेन पर्सन जो उसके ऊपर ट्रेनिंग लिए हैं उसको उनको डिप्लॉय करेंगे, उनके पास आइडिया है, एक्सपर्टाइज है, नॉलेज है, देन दे शुड बी एफिशिएंट एंड वेस्टेज एंड स्क्रैप एंड शुड बी रिड्यूस्ड। डेप्रिसिएशन ऑल्सो वुड बी लेस। एक्चुअल वेस्टेज शुड बी विद इन द नॉर्मल लिमिट, इज ऑलवेज एक्चुअल वेस्टेज जितना होना चाहिए जिसका लिमिट उस हिसाब से रहना चाहिए। अभी आ गया हमारा मेथड ऑफ प्राइसिंग मेटल, इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। FIFO, फास्ट इन फास्ट आउट, इज ए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, प्रैक्टिकल क्वेश्चन इसका आएगा, अभी प्रीव्यू सेशन है उसको डिटेल हम स्टडी करेंगे। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका FIFO एंड FIFO प्रॉब्लम 100% चांसेस है आने के लिए एग्जाम में। CIMS सर्टिफाइड इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटिंग, FIFO को क्या डिफाइन करता है? प्राइजिंग द इश्यू ऑफ मेटेरियल द परचेज फॉर द ओल्डेस्ट यूनिट ऑफ स्टॉक। उसका मतलब है मेटल इश्यूड आउट ऑफ स्टॉक इन ऑर्डर ऑफ विच दे रिसीव फास्ट। पहला मेटल, मेटल जो पहला आता है उसको पहला हम इशू करेंगे। कहाँ पर ये सुटेबल होता है? जब ज्यादा मेटल होता है, बल्क मेटल होता है, बड़ा मेटेरियल होता है, एंड जब प्राइस ज्यादा होता है, और जहाँ पर आइडेंटिफाई कर पाएंगे चार चीजें, साइज ऑफ मेटल इज लार्ज, when it is bulky, when price is high, and can easily identify in stores separately, बड़ा बड़ा चीज, तो ये FIFO तब अप्लाई होता है, तब होगा। और एक और एक और दो चीज है, when frequency of metal receipt is less, जो एक बार ऑर्डर होता है फिर छह महीना का, एक महीने, एक साल का बाद होता है, तब हमको FIFO यूज करना पड़ेगा। और मार्केट प्राइस स्टेबल एंड स्टडी, मार्केट प्राइस अपना स्टेबल होता है, स्टडी होता है, ज्यादा फ्रक्चर नहीं करता है, तब हमको FIFO यूज करना पड़ेगा। LIFO, लास्ट इन फास्ट आउट, जो लास्ट आएगा उसको फास्ट में देंगे। Under this method, most recent purchase will be the fast to be issued. तो पहला purchase हम करेंगे सबसे last से, last जो item है उससे हम purchase करेंगे, last issue से। Issue are priced out in the most recent batch received and continue to be charged until new batch receives stock into it. It is a method of pricing an issue using the purchase price of the latest unit. जो latest unit जो price है issue हुआ था उसी को हम लेके हम करेंगे purchase. जब price बढ़िया होगा, जब in case of rising price, the price of issue will be more recent current price, तो उसकी use करना पड़ेगा। एंड वैल्यूएशन इन्वेंटरी अदर मेथड इज नॉट एसेटेबल, इधर वैल्यूएशन इन्वेंटरी हम नहीं कर पाएंगे, जो भी वो हमको हेल्प करेगा फाइनल अकाउंट बनाने के लिए इधर नहीं होगा। सिंपल एवरेज मेथड इधर सबसे सिंपल है, इजी है, जैसे हम सिंपल एवरेज निकालते हैं स्टैटिस्टिक में, उसे ही टोटल आप ऐड कर दीजिए, टोटल अमाउंट डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ आइटम्स। तो देखिए सिंपल एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल है, थ्री बैचेस ऑफ मेटल रिसीव्ड एट रुपीज 10, 12 एंड 14 यूनिट रेस्पेक्टिवली। तो 10, 12, 14 तीनों को ऐड कर दीजिए, आ गया 36, तीन तो बैच है, ठीक है, 36 में 3 हो गया आपका 12, एक बैच में 12 यूनिट लगेगा खर्चा। दिस मेथड इज यूज्ड व्हेन प्राइस डू नॉट फ्लक्चुएट वेरी मच, ज्यादा फ्लक्चुएशन प्राइस नहीं हो रहा है एंड स्टॉक वैल्यू वो छोटा है, तो ये मेथड हम यूज करेंगे।
वेटेड एवरेज कॉस्ट मेथड का भी यूज होता है, इट इज अ परपेचुअल वेटेड एवरेज मेथड, इशू इज रीकैलकुलेट एवरी टाइम। जैसे एग्जांपल देखिए, तीन बैंच है, क्वांटिटी हम देखेंगे, पहला है 1000 units rupees 15 एंड 1300 units at the rate of rupees 16 एंड 800 units at the rate of rupees 14, उसका वेटेड एवरेज कैसे लिखें देखिए, इसका प्राइस दे दिया 1000 into 15 प्लस 1300 units into 16 प्लस 800 units into 14, इसको टोटल आप कर देंगे, डिवाइडेड बाय कितना यूनिट है देखिए, इतना यूनिट है उसको डिवाइडेड बाय यूनिट कर दीजिए, 1000 units प्लस 1300 units प्लस 800 units, तो क्वांटिटी इनटू प्राइस जितना आएगा डिवाइडेड बाय यूनिट, तो पहला आ गया 15000, उसका 20000, उसका 11200, डिवाइडेड बाय टोटल यूनिट है 1000 प्लस 1300 प्लस 800, 3100 यूनिट, तो 47000 डिवाइडेड बाय 3100 units, तो ₹15.16 पर यूनिट। अभी हम फोकस करेंगे एडवांटेज डिसएडवांटेज लिफो फिफो क्या है, जो रेड मार्क में है वो डिसएडवांटेजेस, फिफो इज वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड, इजी टू ऑपरेट, हम उसको बना पाएंगे, लॉजिकल मेथड है, जो पहला आएगा वो पहला जाएगा और उसमें जो कॉस्ट प्राइस है वो भी निकल जाएगा, कभी उसको यूज करेंगे जो प्राइस आर फॉलिंग एंड कॉस्ट प्राइस इधर होता है वैल्यू होता है मार्केट प्राइस, इट इज यूजफुल बट ट्रांजेक्शन आर नॉट मनी, प्राइस इज स्टेडी, ट्रांजेक्शन ज्यादा नहीं होता है बिकॉज 6 महीना 1 साल में एक बार आप करते हैं तो उसका लिफो आप अप्लाई करेंगे, प्राइस स्टडी रहता है, बट डिसएडवांटेज इज दैट इज वेरी डिफिकल्ट टू कंपैरिजन एंड इन मोर चांसेस ऑफ एरर। दिस डिसएडवांटेज ऑफ लिफो, इट इज आल्सो सिंपल टू ऑपरेट बट इट इज यूजफुल व्हेन ट्रांजैक्शन आर नॉट टू मेनी, प्राइस स्टडी, एडवांटेजेस है, प्रोडक्शन इज चार्ज रिसेंट प्राइस, जो लास्ट में जाएगा उसको यूज करेंगे तो प्राइस बढ़ रहा है उसको यूज करेंगे, डिसएडवांटेज है जिसमें कंपैरिजन डिफिकल्ट है, सेम डिसएडवांटेजेस, क्लरिकल एरर ज्यादा आएगा एंड इधर जो वैल्यू हम करेंगे स्टॉक का जो प्राइस ये करेंट मार्केट प्राइस रिफ्लेक्ट नहीं करेगा। अभी ये हम प्रॉब्लम को जाके, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम लिफो का, फिफो का, एक फिफो का है कि लिफो का है, देन वी विल गो टू क्वेश्चन आंसर सेशन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वी हैव टू रीड द क्वेश्चन वेरी केयरफुली, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम, वी हैव टू नो सो दैट एग्जाम आएगा तो हम कर पाएंगे। Following is an extract of the record of receipt and issue of sulfur in a chemical factory during November 2019. तो जो जो record है, जो कितना issue कितना ही एक record रखा था उसमें रखते हैं, वो date और year में लिखा है, कब opening बना था, कब आया था, कब गया था, उसको detail दिया है, कितना quantity, कितना price, उसको हम proper record में हम रखेंगे। तो opening balance 500 units at the rate of ₹200 November 1 में, November 3 में issue 70 units tons. November 4 में issue 100 tons, November 8 में issue 80 tons, November 13 में receipt from supplier 200 tons, at the rate of ₹190, November 14 में return from supplier 15 tons, November 16 में issue 180 tons, November 20 में receipt from supplier 240 tons, at the rate of ₹190, November 24 में issue is 300 tons, November 25 में receipt from supplier 320 tons, at the rate of ₹190, November 26 issue 115 tons, November 27 return from department 35 tons, November 28, December supply 100 tons at the rate of ₹190. Issue are to be priced on the principle of first in first out. हमको कैसे पता चलेगा ये क्वेश्चन लिफो या फिफो? क्वेश्चन ऑलरेडी लिखा होगा, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट करना चाहिए, तो हम ये जानेंगे इसे फिफो है। The stock verifier of the factory had found shortage of 110 tons in the 22nd. 22nd में देखो, इधर ऊपर में नहीं है, 22nd में एक तो shortage हो गया 10 tons का, and left a note accordingly. खाली लिख के लिख दिया कि 22 तारीख को थोड़ा shortage था. Draw up the stores ledger card for the materials on the button. So, pehle iska format hum dekhenge. See the format. Very, very important format. Format agar hum theek kar denge to usme kuch mark humko mil jayega, ek do mark. So, format dekhiye. Date, particulars or reference of the particulars likhiye. Receipt mein likhiye quantity, total cost per unit. Aur to issue mein likhiye quantity, total cost per unit. Balance mein likhiye quantity, amount per cost per ton. रिमार्क आप अगर लिखेंगे तो अच्छा, नहीं तो नहीं लिखेंगे अच्छा, दिस इज द फॉर्मेट। तो हमको पता होना चाहिए अगर देयर इज एन इशू तो इशू कॉलम में आएगा, और देयर इज अ रिसीट तो रिसीट कॉलम में आएगा, और एवरीथिंग शुड बी बैलेंस्ड। तो जब हम इशू करेंगे उसका नाम हम देते हैं रिक्विजिशन स्लिप नंबर RSN, जब हम रिसीट करेंगे उसको बोलते हैं गुड रिसीप्ट नोट नंबर GRN, इसको हमको याद रखना पड़ेगा और पर्टिकुलर्स में डालना पड़ेगा। जब इशू में हम लिखेंगे रिक्विजिशन स्लिप नंबर, क्योंकि हमको रिक्विजिशन करना है, ये चीज हमको चाहिए, और जब हमको चीज कुछ मिलता है तो हमको उसको बोलते हैं गुड रिसिप्ट, और जो रिसिप्ट करते हैं उसको लिखेंगे, नोट लिख के देंगे कि हम गुड रिसिप्ट किए हैं, इसलिए गुड रिसिप्ट नोट नंबर।
नवंबर एक में बैलेंस फार्म का क्वेश्चन में दिया है 500 क्वांटिटी, रेट है 200 1 लाख रुपीज। और आपको अगर इसमें तकलीफ हो रहा है कॉस्ट पर यूनिट, उसको थर्ड सीए में उसको 2 सेकंड में भी ला सकते हैं, जैसे क्वांटिटी उसका कॉस्ट पर टॉन और कॉस्ट पर यूनिट उसका अमाउंट वो भी कर सकते हैं। 500 यूनिट्स टॉन्स 200 पर 1 लाख दिस इज ओपनिंग बैलेंस। नवंबर 3 में रिक्विजिशन हुआ है, इशू कॉलम पर आप आइए। क्वांटिटी है 70, कॉस्ट पर 200, 14,000। उसके बाद आपको इशू हो गया 70, 500 से 70 इशू हो गया, कितना रह गया 430 हो गया रह गया। तो बैलेंस में कितना रहा देखिए, 1 लाख से 14,000 था, 86,000 ठीक है। नवंबर 4 रिक्विजिशन स्लिप में कितना आया 100, फिर 430 से 100 का काटिए 330 रह गया, तो 86 से 20,000 चला गया, कितना रहा 66,000। अभी आया क्या, अभी क्या है गुड रिसीव नोट नंबर, कितना आया 200 यूनिट आया है 190 पार्ट 1 38,000। उसमें देखिए कैसे हम लिखते हैं बैलेंस में, 250 था अभी 200 आ गया, जैसे देखिए हम ब्रैकेट देखे लिखते हैं, 250 में आ गया आपका 200 यूनिट 50,000, 200 में आ गया जितना है पर्चे रिसिप्ट में पूरा उधर जाके डाल दिए बैलेंस में, बैलेंस में डाल दीजिए 200 यूनिट 190 पर यूनिट टोटल हो गया 38,000। फिर मेटल रिटर्न नोट क्यों आया है इधर 14 में कुछ, 15 में कुछ आया, 15 यूनिट आया है 200 यूनिट 3,000। इधर देखिए इधर हमारा था 250 प्लस 200 प्लस 250 प्लस 200 प्लस ये हमारा 15 आ गया रिसिप्ट फास्ट इन फास्टर, तो फास्ट में ऐड हो गया देखिए 200 में ऐड हो गया 15, तो 50 प्लस 3 53,000 हो गया, बिकॉज ये रिटर्न हुआ था उसी डिपार्टमेंट से, क्वेश्चन ऑलरेडी मेंशन किया है। नवंबर 16 में रिक्विजिशन में देखिए 180 यूनिट 200 कॉस्ट पर टन 36,000, तो अगर 180 जाएगा कहाँ से आएगा, सबसे नीचे से आएगा, देखिए पहला हमारा 260 200 265 200 200 से जाएगा 180 हमारा लिफो में जाएगा, इधर पहले से जाएगा, तो 265 जो है फास्ट इन फास्ट आउट, पहला है 265 दूसरा है 200, तो 265 से 180 जाने से रहेगा हमारा 85, तो 85 से हमारा जो 265 का था 53,000 से 36 चला गया रहेगा 17,000, कॉस्ट पर यूनिट है 200 और सेकंड में जो 200 है वो रहेगा एज इट इज। गुड रिसीप्ट फुल गुड रिसीप्ट के 240 की क्वांटिटी 190 पर प्राइस टोटल 45,600, उसको उधर खाली ऐड कर दीजिए 85 200 प्लस 240 हो गया 440 और 45,600 प्लस 38 को मिला देने से हो गया आपका 83,600। क्रेडिट नोट कुछ हम इशू किया 10 का, 10 कहां से इशू करेंगे फिर ओपनिंग से, ओपनिंग क्या था 85 से 440 था, 85 से 10 चला गया रहा 75 और 85 का जो था 17,000 से 2,000 चला गया आपका रहा 15,000। फिर रिक्विजिशन क्या है, कितना क्या है रिक्विजिशन हमारा क्या है क्वेश्चन को, नवंबर 24 क्वेश्चन क्या है देखिए जाना पड़ेगा। नवंबर 24 में इश्यू है 300 टॉन्स, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, 300 टॉन्स हमारा पहला है 75, तो उधर से 300 नहीं होगा, पहले उसको 75 ले जाइए और रहा 225, तो 440 से 225 ले जाइए, तो 440 से अगर 225 चला गया तो बचा 215, तो उधर उसको 17 200 यूनिट 15,000 डाल दीजिए, 225 के इंटू 190 के जितना वैल्यू डाल दीजिए और बैलेंस अमाउंट 215 का उधर डाल दीजिए। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, नवंबर 20 ट्रांजेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट, ऐसे आपको करना पड़ेगा। नवंबर 25 में फुल गुड्स रिसीव हुआ 320 का 190 पर टन 60,800, 215 में इसको ऐड कर दीजिए 215 प्लस 320 हो गया 535, 4850 में ऐड कर दीजिए 6800, 101,650 कॉस्ट पर यूनिट सेम। फिर 115 रिक्विजिशन हुआ है तो इधर 535 है, 535 से 115 आप माइनस कर दीजिए तो हो गया 420, उसका बैलेंस 535 इंटू 190 है 1,01,650, माइनस कर दीजिए 21,850 तो आ गया आपका 79,800 कॉस्ट पर यूनिट, देखिए आप सेम। मेटल को रिटर्न हुआ है 35 यूनिट रिसीव हुआ है, तो 420 प्लस 35 हो गया 455, 6650 79,800 ऐड कर दीजिए हो गया 86,450 रिटर्न हुआ था कुछ। लास्ट मेटल रिसीव हुआ है 100 मेटेरियल्स 190 19,000, उसमें ऐड कर दीजिए 450 में 100 होने से 555 और उसका अमाउंट डाल दीजिए 19,000 प्लस 86,450 10545। तो दिस इज द वैल्यू ऑफ क्लोजिंग स्टॉक थ्रू नवंबर 1 से नवंबर 28 फास्ट इन फास्ट आउट में 550 यूनिट्स, इसका रेट पर यूनिट 190, टोटल अमाउंट है 105,450। अभी एक थोड़ी लिफो का करेंगे देन वी विल फिनिश
this question. After that, there is answer. Then we'll finish and go for question answer. Bharat Manufacturing Company uses copperware which is purchased from market when necessary. ये है फॉलोइंग परचेज जनवरी 19 में जनवरी 1 में ओपनिंग वाला 300 केजी रेट 25 पर केजी जनवरी 3 में परचेज किया 500 केजी 26.60 पर केजी परचेज ऑर्डर नाम भी दे दिया है वो हमको नहीं चाहिए जनवरी 4 में इशू 220 केजी मेटलाइजेशन नंबर हमको नहीं चाहिए अब डाल पाएंगे नहीं डाल पाएंगे हमको खाली लिखना है ये इशू आप रिसिप्ट है जनवरी 4 में इशू 440 केजी जनवरी 20 में परचेज 490 केजी 23 केजी जनवरी 25 में इशू 300 केजी जनवरी 26 में देखिए Surplus 20 kg return to store out of quantity issued on 4th January. Prepare store ledger account for the above transaction according to LIFO method of passing information. वो कैसा पता चला LIFO? बस क्वेश्चन में देखो। अगर नहीं होगा तो देखेंगे इसका प्राइस बढ़ रहा है नहीं घट रहा है। हमको पता है अगर प्राइस बढ़ेगा तो क्या करेंगे? तो हमको इनके सब राइजिंग प्राइस यू हैव टू टेक LIFO। इनके सब फॉलिंग प्राइस प्राइसेस का रिड्यूसिंग देन यू हैव टू गो फॉर फिफ्थ सिद्धांत सॉल्यूशन इसका डेट रेफरेंस और पर्टिकुलर कर सकेंगे स्टोर्स लेजर अकाउंट इसको बोलते हैं मैंने बोला था बिन कार्ड हम एक तो कार्ड में बना रहे हैं मेटल कंट्रोल कैसे करते हैं स्टोर्स लेजर अकाउंट जो एक्चुअली हम अकाउंट्स मेंटेन करते हैं रिसिप्ट में आप क्वांटिटी अमाउंट पर यूनिट कर सकते हैं और यूनिट कॉस्ट को सेकंड कॉलम में डाल सकते हैं अमाउंट को थर्ड कॉलम में भी डाल सकते हैं इश्यू भी वही है बैलेंस डेट पहले आप लिखिए 2019 जनवरी 1 में टू बैलेंस ब्रॉट डाउन देखिए 300 केजी था 25 डेट 7500 परचेज ऑर्डर आया था खाली आप लिख सकते हैं गुड रिसीव मोड नंबर भी लिख सकते हैं परचेज ऑर्डर भी लिख सकते हैं बिकॉज क्वेश्चन में ऑलरेडी लिखा है परचेज ऑर्डर नंबर 101 वो भी लिख सकते हैं नहीं तो नहीं लिखने से भी चलेगा 500 तो 300 था अभी 500 आ गया तो देखिए ब्रैकेट देखिए हम लिखेंगे 7500 1300 300 आ गया अभी 220 हम रिक्विजिशन करेंगे तो कहाँ से करेंगे नीचे से करेंगे 500 अभी आया है देखो नीचे वाला है 500 300 और 500 500 से 220 कट गया तो 280 रहा ऊपर वाला 300 कॉन्स्टेंट है देखिए 300 7500 पर यूनिट 25 और जो नीचे का 500 था उधर से 220 चला गया तो 280 बचा तो 13500 से 5852 करने से 7448 हो गया 2660 जो यूनिट कॉस्ट है इशू का वो यूनिट रहेगा प्राइस फिर और एक बार इशू है 280 7448 26 देखो 280 से हमारा कितना था 300 और 280 280 लास्ट वाला पहले जाएगा 280 चला गया 280 का जो था वही रेट चला गया 280 786.60 7448 हमारा सॉरी 2440 इधर जाएगा 280 पहला चला गया और रहा 160 कहाँ से जाएगा 300 से 160 जाएगा तो 300 से 160 जाने से 140 बचा नेक्स्ट परचेज ऑर्डर है 102 490 परचेज हुआ है 140 था अभी 490 आ गया 140 का रेट था 25 3500 490 का रेट 23 11270 अगेन देयर इज एन इशू मेटल रिक्विजिशन नंबर 208 अभी क्वेश्चन में अगर मेटल रिक्विजिशन नंबर दिया मतलब इशू और अगर देर इज ए रिटर्न एनी मेटल रिटर्न इट इज अ रिसिप्ट बिकॉज हमारा पास आया है अगेन इफ देर इज अ परचेज ऑर्डर देर इज ऑल्सो इट नोन एज रिसिप्ट इसको याद रखना पड़ेगा जानना पड़ेगा हमको इट्स अ नॉर्मल टेंडेंसी तो हमारा 140 से 300 गया है 490 से 300 का 190 रहा तो 140 एट द रेट टू 25 3500 जो ठीक है 490 से 300 चला गया 190 रहा और उसका रेट भी 23 अभी आ गया 11270 माइनस करने से 6900 4370 आ गया अभी हमारा स्टॉक है 140 और 190 अभी हम उस रिटर्न किए हैं 20 तो 140 रहा और ये 20 भी आ गया और ना 190 भी रहा तो तीनों को हम अच्छे से लिख के रखेंगे 140 25 रेट 3500 और 190 का भी जो रेट है 23 4370 और 20 का जो भी रेट है 526 532 तो ये टोटल को हम हिसाब कर देंगे टोटल है 140 प्लस 20 प्लस 190 टोटल हमको हमारा टोटल कितना केजी आएगा उसको हिसाब करेंगे टोटल केजी हमको आ गया 210 350 के क्वांटिटी और टोटल अमाउंट इज 8400 टोटल क्वांटिटी बिकॉज 140 इंटू 25 प्लस 20 केजी इंटू 26.60 प्लस 190 केजी इंटू 23 टोटल आ रहा है 8402 टोटल क्वांटिटी 350 क्वांटिटी दिस इज ऑल अबाउट आई विल गो फॉर द क्वेश्चन आंसर थैंक यू सर एंड देयर इज सम क्वेश्चंस sir, one question is what is last in first out? Last in first out is known as LIFO. The material which will come last to the organization, it will be issued first. मतलब जो purchase कर खरीद कर करके लाएंगे organization को दुकान को
और हमारा जो मटेरियल कंट्रोल है, हमारा ऑर्गेनाइजेशन मैन्युफैक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन को जो मटेरियल खरीद के लाएंगे लास्ट में, उसको पहले इश्यू करेंगे। तो वो बोलते हैं लास्ट इन फास्ट आउट, जो जब प्राइस बढ़ता है तो हम उसको इशू करते हैं। यस सर। सर अनदर क्वेश्चन, व्हाट इज बिन कार्ड? बिन कार्ड इज अ मैटर, इट इज अ रिकॉर्ड ऑफ मेंटेनिंग द स्टोर्स कंट्रोल। इट रिकॉर्ड ओनली क्वांटिटी एंड इंडिविजुअल, रिकॉर्ड ओनली इंडिविजुअल ट्रांजैक्शन। इसको स्टोर के बाद मेंटेन करता है। अभी ये आउटडेटेड हो गया है और ये नहीं है। अभी हम स्टोर्स लेजर मेंटेन करते हैं। आप देखिए जो लिफो पीपो में हम मेंटेन किए उसको स्टोर्स लेजर बोलते हैं। पहले बिन कार्ड था। यस थैंक यू सर। और एक क्वेश्चन है जो व्हाट इज ओवरहेड? एक्चुअली हमारा तो ओवरहेड अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ। ओवरहेड में बोल देता हूं। यस सर, यस सर। ओवरहेड इज अ इनडायरेक्ट, इज द सम टोटल ऑफ इनडायरेक्ट मटेरियल, इनडायरेक्ट लेबर, इनडायरेक्ट एक्सपेंस। जो भी इनडायरेक्ट खर्चा आपका हुआ है मटेरियल का रिलेटेड, लेबर का रिलेटेड और एक्सपेंस का रिलेटेड, उसको बोलते हैं हम ओवरहेड। बहुत सारा ओवरहेड है, हमारा फैक्ट्री का ओवरहेड है। अगर फैक्ट्री में अगर लाइटिंग का खर्चा होता है उसको बोलते हैं फैक्ट्री ओवरहेड। ऑफिस का लाइट खर्चा होता है उसको ऑफिस ओवरहेड। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में अगर एडवर्टाइजमेंट हम देखते हैं, आप टीवी में देखते हैं, उसका जो खर्चा है उसको बोलते हैं एडवर्टाइजिंग, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का ओवरहेड। लोडिंग अनलोडिंग जो होता है उसको बोलते हैं सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड। ओके सर, थैंक यू। एंड नाउ वी सर, देयर इज अनदर क्वेश्चन, व्हाट इज फ्रिंज बेनिफिट्स? फ्रिंज बेनिफिट इसको क्या बोलते हैं? ये नहीं लेबर में है, फिर भी बोल देता हूं। यस सर, यस। दैट दोस बेनिफिट दैट प्रोवाइडेड एट अ सब्सिडाइज्ड रेट। सपोज आपका आप पुलिस में, आप पुलिस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, आपका पुलिस कैंटीन में आप जाएंगे, जो हम जाने से हमको 30 रुपया मिलेगा, आपको 15 रुपये में मिलता है सब्सिडाइज। सब्सिडाइज में आपको मील मिलता है, सब्सिडाइज में आपको खाना मिलता है, सब्सिडाइज में चीज मिलता है। परफेक्ट एग्जांपल इज आपको जो पुलिस कैंटीन, पुलिस में जो आप पुलिस का है आई कार्ड रहता है आपका, पुलिस कैंटीन में जाके आपको मिलता है जो सुविधा, उसको बोलते हैं फ्रिंज बेनिफिट। और ये आजकल नहीं है आउट, या हमारा इनकम टैक्स से भी उठ गया है आजकल, ये नहीं है। थैंक यू सर। एंड नाउ वी केम टू द एंड ऑफ दिस सेशन एंड द लर्नर्स मस्ट बी, सो सर आगे जाची यू किधर का क्वेश्चन? नहीं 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 सर। पीपो फास्ट इन फास्ट आउट, जो पहला आएगा मटेरियल बचत खरीद के लाएंगे उसको पहला इशू करेंगे। ए जब प्राइस, जब देयर इज लो प्राइस, लेस प्राइस इज देयर, जो ऑपोजिट ऑफ लिफो, तो उसको हम इशू करते हैं। जो बल्की मेटल है ज्यादा, मतलब एक साल में 6 महीना में एक बार हम ऑर्डर करते हैं, तब इसको पीपो हम यूज करते हैं। सर थैंक यू। एंड फ्रॉम दिस सेशन द लर्नर्स मस्ट लर्न अ लॉट फ्रॉम दिस, एंड ऑन बिहाफ ऑफ ओडिशा स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी आई ट्रूली अप्रिशिएट द वैल्यूएबल टाइम गिवन बाय डॉक्टर विश्वमोहन जेना सर फॉर गाइडिंग अस। एंड इन द प्रेजेंट क्लास वी हैव स्टडीड ऑल द थिंग्स, ऑल द कॉन्सेप्ट्स, मीनिंग एंड कॉन्सेप्ट्स ऑफ मटेरियल, हाउ टू कंट्रोल द मटेरियल, हाउ टू इश्यू द मटेरियल, प्राइसिंग ऑफ मटेरियल, एसेंशियल ऑफ मटेरियल कंट्रोल सिस्टम। एंड थैंक्स टू ऑल द लर्नर्स फॉर हियरिंग इट पेशेंटली। एंड थैंक्स टू आवर टेक्निकल सपोर्ट मिस्टर अनंत कुमार दास। एंड थैंक यू ऑल। And for this, we officially closing the session, and all the learners are requested to please disengage themselves from this session. Thank you, sir. Thank you all. Thank you. सर नमस्कार सर। हां अनंत बाबू रिकॉर्ड अपन कर चंती तो? हां हां सर रिकॉर्डिंग कर। आज्ञा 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 हो ठीक अछि ठीक अछि। सर मैं अपन को आज्ञा सर। हां लिंक पठेबे तो हां पठे देबे टिके लिंक। आज्ञा सर। तबरे सर सर मो रिकॉर्डिंग ता सर शेयर कर दउ छी। आज्ञा आज्ञा करि जंतु अपन को सर। आ सर प्रेजेंटेशन शेयरिंग रे टिके प्रॉब्लम हला हो? सर चलिबो चलिबो किछि नै। विश्वमन सर तो प्रेजेंट करू थिले। आज्ञा सर। हां हां तो ठीक अछि सर। टिके एते स्पीड टिके बढै गेलै जानि हो नै टिके। आज्ञा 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 आई हम कहि दिले सर कुटि स्लो पढिया पई जे। आज्ञा सर। हां हां राइट राइट ठीक अछि सर। आज्ञा आज्ञा।